क्या हुआ? ये ऊपर तो आ गई है, उसको नीचे जाना है, चिल्ला रही है। क्या हुआ? मुझे प्यार कर रही, कह रही नीचे ले चलो। ले आओ। नीचे से परेशान कर रखा था ऊपर जाने के लिए, आप चिल्ला रही है नीचे ले चलो। क्या हो गया? जहाज़ निकल रहे ना, उससे डर रही है ये। सोच रही है क्या, कैसी आवाज़ आ रही है? कुछ नहीं होता, एरोप्लेन है वो, देखो है ना। क्यों डर रही हो? तुम्हारी मम्मी पापा सब यही है, देखो कुछ नहीं होता। खेल लो, जाओ, डरो मत, जाओ खेलो, जाओ। वेरी गुड।